दोस्तों, इंजन के अंदर में इन चार पार्ट के खराब होने से ये चार टाइप की आवाज आती है। नंबर 1, पिस्टन एंड पिस्टन रिंग। अगर ये आवाज सुनाई दे, आप समझ जाओ कि इंजन में पिस्टन रिलेटेड प्रॉब्लम है और इस इंजन में आपको ये सारा प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। नंबर 2, क्लच प्लेट की असेंबली। ऐसा आवाज क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट इनके डैमेज होने की वजह से आती है और इनके वजह से इंजन में आपको ये सारा प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। नंबर 3, इंजन वाल्व्स। इस स्पीड इंजन में आपको ये सारा जो प्रॉब्लम है वो देखने को मिलेगा। नंबर 4, इंजन बेयरिंग। इस आवाज से हमें पता चलता है कि इंजन में बेयरिंग रिलेटेड प्रॉब्लम है और उसके वजह से फिर फर्दर आपको इंजन में ये सारा प्रॉब्लम है वो क्रिएट होते दिखाई देगा।